from NAM to multi-alignment. This is also very important change in foreign policy. अच्छा बहुत सिंपल सी बात है. टाइम वी हैव रिपीटेड व्हाट इज मीनिंग ऑफ नैम इन द प्रॉब्ली इन द फर्स्ट क्लास. बट अगेन सी व्हाट वाज द बेस ऑफ नेहरूवन फॉरेन पॉलिसी. सो यू लुक नेहरू एस्टेब्लिश अ सोशलिस्ट मॉडल ऑफ इकोनॉमी दैट इज नो लॉन्गर एग्जिस्टिंग इंडिया. नेहरू बिलीव फॉर द डिसआर्मामेंट एंड पीसफुल को डिसआर्मामेंट एंड वर्ल्ड विदाउट न्यूक्लियर वेपन. इंडिया वेंट फॉर न्यूक्लियर वेपन. नेहरू वॉज अ फाउंडर ऑफ नैम. नैम नो लॉन्गर एग्जिस्ट इन इंडियाज फॉरन पॉलिसी. डोंट यू थिंक दैट वी हैव चेंज एवरीथिंग दैट वॉज एस्टेब्लिश बाई नेहरू. सो ट्रूली इट वॉज अ फॉरन पॉलिसी वेयर वी आर लिविंग इन द पोस्ट नेहरूवियन एरा. एवरीथिंग चेंज. सोशलिस्ट इकोनॉमी बिकेम लिबरल इकोनॉमी एंड देन वट नेहरू बिलीव इन द डिसआर्मामेंट. नाउ वी आर गेटिंग न्यूक्लियर वेपन. And third was the name. So it was a change of the Nehruvian foreign policy. That's very interesting. और वो change जो जो government post 90 में आई almost सभी government ने कर दिया. तो आप देखोगे what was the name? Name in fact it was a. Although once we are defining name is very problematic. Because what is the most simplest way to define the name? It is a foreign policy that is a. keeping India from two military blocks. That is the simplest meaning of NAM. India must be away from two military blocks. That is the idea of NAM. But here again, you will find out something very surprising, because India is a democratic country where we are having multi-party political system. Once Nehru went for NAM, you know that neither Jansang nor Communist Party recognize that India is a truly NAM. That's very interesting. Yesterday I have told you that once we opted that we should away from the two military blocks first and we should believe in the peaceful world order, independent foreign policy, strategic autonomy, and we should try to make a world we should be away from the military blocks. That was the sense of NAM. अगर ऐसा ही था तो 1971 में इंडो यूएसएसआर पीस एंड फ्रेंडशिप ट्रीटी दिस वाज समथिंग दैट वी हैव बरीड द नेम. दैट वाज अ क्रिटिसिज्म. सो इट वाज अ एरा वेयर वी हैव ऑलमोस्ट अंडरस्टूड दैट इट वाज अ डिक्लाइन ऑफ नेम. बट यू विल बी सरप्राइज नो दैट फर्स्ट टाइम कम्युनिस्ट पार्टी सेज दैट इंडिया बिकेम ट्रूली नेम. हाउ? Because once we are going with Soviet Union. अजीब सी बात नहीं थी. Again I'm repeating. Interestingly, Communist Party says that what does it mean by NAM? Communist Party कहना था कि India should join the Communist bloc, Socialist bloc. This is the true meaning of NAM. क्योंकि Socialism किसके खिलाफ है? Imperialism खिलाफ है, Colonialism खिलाफ है. India किसके खिलाफ है? India is fighting against colonialism, imperialism, and communism is the other name of fighting against colonialism and imperialism. Therefore, Soviet bloc and India, they are natural ally. Remember the term, natural ally. And that was very much highlighted in the Havana Summit of NAM. अब जरा सोच के देखो, NAM हम किसको माने? Once Nehru opted the independent foreign policy, not joining any bloc, this was the meaning of NAM. Or when India went close with USSR, this was meaning of NAM. And it will be more problematic once Janata Party government came in power in 1977. Why this was a big moment? Because first time it was a non-Congress government came in power. So it was a testing that whether foreign policies remain the same or there is a change in foreign policy. Therefore, Janata Party says that genuine NAM. What Janata Party argued, genuine NAM. Iska matlab uske pehle fake NAM tha kya? Ajeeb si baat hai. Main NAM kya tha? Jab hum kehte rahe ki
India's foreign policy was moving from NAM to multi-alignment. So the question is that what was the true meaning of NAM? कोई कह रहा था ब्लॉक्स अलग हो जाना ये नेम है, कोई कह रहा था प्रो सोवियत यूनियन हो जाना ये नेम है, और जनता पार्टी गवर्नमेंट है गिवन ए वेरी इंटरेस्टिंग आर्ग्यूमेंट. जनता पार्टी सेज दैट इन अर्लियर नेम वॉज अ मोर ऑर लेस अ फेक नेम. तो पहली बात तो ये डिस्प्यूट का है कि व्हाट वाज एग्जैक्ट एंड ट्रू मीनिंग ऑफ नेम. सेकेंड आप देखोगे आफ्टर 1991 अच्छा इस बात को ऐसे देख लें कि इतना तो पहले मीनिंग में डिस्प्यूट था पहला, और देखोगे कि अगर आप 47 to 1991 का वर्ल्ड आप देखो तो उसमें क्या था, ऑन द वन हैंड देयर वाज अ नेटो वर्सेस वारसा एंड द अदर देयर वाज अ द वर्ल्ड वाज डिवाइडेड इनटू अपोजिट ब्लॉक्स. और सेकेंड प्रॉब्लम क्या थी इस दौरान जो सेकेंड प्रॉब्लम थी, ऑन द वन हैंड इट वाज कैपिटलिज्म वर्सेस कम्युनिज्म, और थर्ड था इट वाज कॉलोनियलिज्म फॉर ग्लोबल साउथ, इट वाज अ कॉन्फ्लिक्ट अगेंस्ट कॉलोनियलिज्म इंपीरियलिज्म. ये फाइट कॉलोनियलिज्म इंपीरियलिज्म के खिलाफ थी, नेम इसके लिए जा रहा था और ग्लोबल साउथ. सो देयर वाज अ समहाउ दे वर डिमांडिंग अ न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर. द ग्लोबल साउथ और इट वाज अ एफ्रो एशियन नेशन, दे ट्राई टू प्रोजेक्ट दैट दे आर अ ब्लॉक डिमांडिंग फॉर पीस डिसआर्ममेंट. तो इन्होंने अपनी अलग आवाज उठा दी. लेट अस सी आफ्टर 1991 व्हाट हैपेंड इन द पोस्ट कोल्ड वॉर वर्ल्ड. पहली बात तो ये है बच्चों, देखो कोल्ड वॉर में किसके साथ थे, एशिया अफ्रीका के साथ थे. पोस्ट कोल्ड वॉर वर्ल्ड में पहली बात तो लेट अस सी हाउ स्टेटस ऑफ इंडिया चेंज्ड. इंडिया बिकेम ए मेजर पावर, पहले बात तो ये चेंज हो गया. इफ इंडिया बिकेम मेजर पावर, अब सवाल है कि एफ्रो एशियन समिट को ले जाकर केवल अगर मेजर पावर बन गए तो केवल बस गरीबों की बात करेंगे, इंडिया विल ओनली कीप टॉकिंग द मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी. इंडिया हैड अ पोटेंशियल टू बिकम मेजर पावर इन 47, बट इंडिया वाज अ डेवलपिंग नेशन, मेंबर ऑफ ग्लोबल साउथ, मेंबर ऑफ नैम, मेंबर ऑफ सी, इट इज अ ग्रुप 77. अब सवाल था कि इंडिया तो मेजर पावर, नाउ वी आर इन द पार्ट ऑफ क्वाड. अब तो हम देखो बच्चों, अब तो हमें न्यूक्लियर वेपन आ गया, क्वाड के पार्ट हैं, सीकिंग मेंबरशिप इन सिक्योरिटी काउंसिल. अब ऐसा बचा क्या जो हमारे पास, जो हम नेम करके चिल्ला रहे हैं. नाउ इंडिया इज इन पोजीशन टू सेव द वर्ल्ड ऑर्डर. अरे भाई पहले क्या था, देखो सिंपल सी बात है, कोई पावरफुल आदमी है कोई मार्जिनलाइज है, बेसिक फ़र्क है. पावरफुल आदमी वर्ल्ड को शेप करता है, जो मार्जिनलाइज आदमी है, देखो कहीं पीएम और सीएम जाते हैं तो क्या होता है भाई, सिक्योरिटी लग जाती है, रेगुलेट हो जाता है ट्रैफिक. हम कुछ थोड़ी कर सकते हैं, हमें रुकना ही पड़ेगा. कौन रोक रहा है? तो अब बताओ, वंस इंडिया बिकेम मेजर पावर. सो अब ये बात अलग है कि हम ग्लोबल साउथ की बात तो कह रहे हैं, वी आर वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ. अब तो पता चला कि हम तो लेके जा रहे हैं वेस्ट एशिया में, इंडियन मिडिल ईस्ट, ईस्टर्न यूरोपियन कॉरिडोर लेके जा रहे हैं, ईरान से यूएस को, यूरोप को जोड़ रहे हैं उसके थ्रू. अब तो हम ऐसे हैं कि रसिया को भी इकोनॉमिक असिस्टेंस इंडिया दे रहा है फॉर डेवलपमेंट ऑफ व्लादिवोस्टोक रीजन. तो सवाल ये, क्या हमें बींग अ मेजर पावर ये सब जिंदाबाद मुर्दाबाद करने की जरूरत रही क्या? बींग अ स्टूडेंट, बींग अ मेंबर ऑफ स्टूडेंट यूनियन, जो कॉलेज में आप लोगों ने जिंदाबाद मुर्दाबाद किया होगा, नहीं किया होगा तो कॉलेज फिर पढ़ाई नहीं, फिर इसका मतलब है कमाल की बात है. कॉलेज गए ऐसे ओपन से पढ़ लिए फिर, अच्छा उसका मतलब आप लोग बहुत अच्छे बच्चे हो. माई गॉड, आई कुड नॉट अंडरस्टैंड दिस. आप लोग इतने बच्चे, अच्छे बच्चे, और साइंस वाले बच्चे तो कॉलेज थोड़ी जानते हैं.
असली कॉलेज तो आर्ट्स वाले बच्चे जाते हैं। अरे भाई इसका मतलब है अंबानी जिंदाबाद मुर्दाबाद करेंगे या लेबर और पीसेंट्स। नाउ इंडिया बिकेम, अरे एक जमाना था जब क्यूबा के साथ थे, पैलेस्टीन के इशू के साथ थे, पैलेस्टीन क्यूबा, अब इन सब का कोई हमारे सामने औकात है? फिर भी उन्हीं के साथ आप रहोगे? अरे सिलेक्शन हो जाएगा तो करोलबाग को याद रखोगे या भूल जाओगे उसी समय? भूल दे, करेक्ट। क्या नॉट ऑल लिखो। बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी सब लोगों ने याद रखा है मुझे, आई नो दैट। आई एम ए रियलिस्ट। तो बात सिंपल देखो यार, ग्लोबल जस्टिस के कहाँ बात रहे। पहला आर्गूमेंट, आई एम नॉट सेइंग दिस कंक्लूजन, दिस इज आर्गूमेंट। ये आर्गूमेंट तो आएगा ना। अब देखो अच्छा, कई लोग हमारे यहाँ बड़े अजीब सी बात है, कई लोग क्या कह दे, वाई नेम इज रेलिवेंस बिकॉज इंडिया वॉज अ फाउंडर, वाई नेम इज रेलिवेंस बिकॉज वी आर प्रैक्टिसिंग दैट सिंस पास 50 ईयर्स। तो ये कोई बेस थोड़ी होता है भाई, जो 50 साल था वो 60वें साल भी रहेगा। किसी की पार्टनरशिप किसी को कभी भी छोड़ा जा सकता है, दैट इज आइडिया ऑफ फॉरेन पॉलिसी, कुछ भी परमानेंट नहीं है। वाई वी नॉट सो मच प्रेगमेटिक। अच्छा इंडियन के तो टेनेंट्स में भी ऐसा है, बड़े इमोशनल होते हैं। ऑस्ट्रेलिया में एक मिनट में कैप्टन बदल दिया जाएगा, हमारे यहाँ दादा को बदल दिया जाएगा, जिंदाबाद मुर्दाबाद। अब देखो हमारी रेसलर हार गई, उसको भी लोग जिता दिया, विनेश फोगाट क्या हुआ, हारी हुई रेसलर थी ना। ना भाई, विनेश फोगाट कैसे हार सकती है, इमोशनल टू बी करेक्ट। और मैं तो एक आदमी घर गया तो मैंने बड़ी देखी विंटेज कार देखी थी, मैंने कहा यार इसको हटा के उन्हें, उनका सर ओ माय गॉड सर व्हाट यू आर सेइंग, ये मेरे फादर की पहली कार थी। मैंने कहा फादर कहाँ है, उनका गए। ये ऐसे तो फादर की विंटेज कार तो नहीं होगी ना। अब हमारे दादा थे नेहरू, अब नेहरू ने प्रैक्टिस कर लिया था ना, इट वाज करेक्ट व्हेन ही वाज प्रैक्टिसिंग, बट वर्ल्ड है चेंज, इंडिया है चेंज, वाई वी हैव नेम नेम नेम, वेर हैव इमोशनल। भाई फॉरेन पॉलिसी में क्या होता है, रेशनल और इमोशनल, रेशनल। अच्छा हमारे कोई भी चीज़ आप कह दो तो वी आर वेरी मच रिजिड, अगर कभी आप कह दो वन नेशन वन इलेक्शन, नो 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 चेंज वुड बी देयर। अगर कभी ये देखो फ्रांस में क्या हुआ, फ्रांस में हर 6 महीने में सरकार गिरती थी, चार्ल्स डिगोले आया, चार्ल्स डिगोले का ये क्या हो रहा है, मगर सर वी आर प्रैक्टिसिंग दैट पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट सिंस 100 ईयर्स एंड यू आर सेइंग दैट यू मस्ट चेंज दैट। डिगोल ने कहा सुनो जो 100 साल से मूर्खता कर रहे हो उसको भी बंद करो। अच्छा अब याद रखो जब कई बार किसी से बात करो और कोई आदमी एक्सपीरियंस वाला उसको ऑब्जेक्शन आप कर दो तो क्या कहेगा, पता है ये काम मैं 100 साल से कर रहा हूँ। तो उसको समझदार आदमी मानता है कि मूर्खता ये पिछले 100 साल से कर रहा है। नेम क्यों माने, हम तो प्रगति मैदान रेज डाउन कर रहे थे, लोग कहा नेहरू ने बनाया है, तो लोगों ने कहा अरे भाई ये अभी ये पार्लियामेंट हम बना रहे थे, नहीं नहीं हमारी पुरानी पार्लियामेंट ठीक है। ऐसे तो नहीं लगता कि नेम इज अ विंटेज, वो हमारी यादें हैं भोली बिसरी, जो बचपन की फोटोग्राफ हमने जेब में लगा रखी है अभी भी निकाल के देख लेते हैं, वंस अपॉन अ टाइम मैं ऐसा था, थोड़ा सा तो अच्छा लगता ही है। ऐसा इशू है या कुछ रेशनल है इसके पीछे, पहला आर्गुमेंट ये है। दूसरा आर्गुमेंट अगर आप देखो, आप पहली बात इवन नाउ देर इज अ वर्ल्ड ऑफ इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन, अरे भाई अब इकोनॉमिक इंटीग्रेशन का जमाना है, जमाना ही चेंज हो गया, किस बात की आप दौर में हो भाई। अब देखो नाउ देर इज आसियान बिमिस्टेक, एंड नाउ G20 वेर साउथ एंड नॉर्थ बोथ आर द पार्ट ऑफ G20 एंड एवरी नेशन बिकेम द कैपिटलिस्ट, नाउ एवरी नेशन बिकेम द कैपिटलिस्ट एंड प्रॉब्लम ऑफ कॉलोनलिज्म इम्पीरियलिज्म नो लॉन्गर एग्जिस्ट इन दिस वर्ल्ड। कॉलोनलिज्म इम्पीरियलिज्म कहीं एग्जिस्ट करता नहीं, लेकिन आप आर्ग्यूमेंट कर सकते हो नाना सर देर इज अ नियो कॉलोनलिज्म, इसका मतलब इन्फोसिस भी टाटा भी बाहर जा रही है वो भी कॉलोनिज्म ही बना रही है फिर तो।
इसका तो ये मतलब हो जाएगा। इसलिए आप देखोगे कि देर इज़ ए ह्यूज चेंज इन द वर्ल्ड पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन। अब ऐसा यहाँ थोड़ी था, यहाँ तो देखो ऐसे दुनिया डिवाइड थी। इम्पीरियलिज्म, अब तो पूरी दुनिया ही कैपिटलिस्ट हो गई। कैपिटलिज्म इकोनॉमिक मॉडल पूरी दुनिया में लिबरल हो गया, एंड एवरीबडी इज इकोनॉमिकली फाइंडिंग देयर मोर यूजफुल। अब नैम को पूछता कौन है? तो हमारे भी ऑब्जेक्टिव चेंज हो गए। नैम जिन ऑब्जेक्टिव को रखता था वो चेंज हो गए। एंड व्हाट इज आवर मेजर कंसर्न? टेररिज्म, दैट इज नॉट एड्रेस बाय नैम। हमारे कंसर्न एड्रेस करता ही नहीं। और समटाइम इट अपीयर्स दैट नैम, समटाइम इट अपीयर्स दैट नैम बिकेम मोर एंटी यूएस। तो कई बार उठा देगा ईरान का इशू, ईरान का न्यूक्लियर इशू आ जाएगा। दैट इज रीजन रियलिस्ट सेज दैट नैम हैज़ नो रेलिवेंट। दिस इज व्यू पॉइंट ऑफ हर्ष पंत, सी राजमोहन, दे आर रियलिस्ट। बट लिबरल्स लाइक भानु प्रताप मेहता, उन्होंने कहा ना ना, नैम का इम्पोर्टेंस है, यू कैन राइट वेदर वी आर हैविंग नैम और चेंज। तो दो स्कूल ऑफ थॉट है। मार्क्सिस्ट को पूछेंगे तो मार्क्सिस्ट ने कहा ना ना, जब तक दुनिया में कैपिटलिज्म रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा, मार्क्स बाबा लो, मार्क्सिज्म का तो अलग ही कहानी है। यहां से बताने की जरूरत है, केवल यहां से रेलिवेंस आपको बता दें। रेलिवेंस यू कैन राइट। कौन सा ऑब्जेक्टिव? वही बात है ना, यही तो है, समझ में नहीं आ रहा था। व्हाट बेसिस इंदिरा गांधी प्रमोटेड नेम? और लोगों ने कहा तो नेम का बेसिक सी राजा मोहन ने तो ये कहा है, इसेंस ऑफ नेम हैज गॉन अवे 1971। बट स्टिल पास्ट, भाई पुरानी यादें थी, तो हमने कहा कि वी आर कीप सेइंग नेम नेम नेम। और व्हाट इज द व्यू पॉइंट ऑफ लिबरल लाइक भारत प्रताप भानु मेहता? तो जिन लोगों ने बुक ही लिख दी नेम 2.0, और उस समय थे पीएम मनमोहन सिंह, तो वो लिबरल गवर्नमेंट थे उसका, अभी तो हाइपर नेशनलिस्ट है। दे डोंट बिलीव इन नेम। हर्ष पंत कहते हैं भाई भूली बिसरी यादें हटाओ सब, नहीं चलेगा। वी हैव टू राइट बोथ व्यू पॉइंट, ये तो क्रिटिकल है। हमें दोनों व्यू पॉइंट लिखना है, एंड लास्टली यू कैन डिसाइड विच वन इज मोर अप्रोप्रिएट। यू कैन राइट फर्स्ट इन द पोस्ट कोल्ड वॉर वर्ल्ड, इंडिया हैज बीन इमर्जिंग एज अ मेजर पावर। देयर आफ्टर रियलिस्ट लाइक सी राजा मोहन सेड दैट नाउ इंडिया इज केपेबल टू रेज देयर स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस अंडरलाइन। इंडिया हैज़ बीन प्लेइंग अ रोल ऑफ नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इन वेस्ट एशियन क्राइसिस एंड इन यूक्रेनियन क्राइसिस। नेक्स्ट पॉइंट, लिबरल्स लाइक प्रताप भानु मेहता जस्टिफाइड पॉलिसी ऑफ नैम इन द पोस्ट कोल्ड वॉर वर्ल्ड टू। पॉलिसी ऑफ नैम इन द पोस्ट कोल्ड वॉर वर्ल्ड टू इन फॉर्म ऑफ स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी अंडरलाइन। इट इज अदर नेम ऑफ इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी। इंडिया डोंट वॉन्ट टू बिकम द कैम्प फॉलोअर ऑफ एनी मेजर पावर बट एज अ मूवमेंट। बट एज अ मूवमेंट नैम हैज लॉस्ट इट्स रेलिवेंस argued by Pratap Bhanu Mehta. NAM has lost its movement, argued by Pratap Bhanu Mehta. And strategic autonomy is also defined as NAM 2.0. Next point. Again, realist. Again, realist like Harsh Pant. और कभी देखो जैसे सिराजम और हर्ष पंत, नाम उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। व्हाट इज रियलिज्म? स्ट्रीम ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा आपने?
The realist like Hirschsprung said that it is better to say Indian foreign policy as a policy of multi-alignment. It is better to say that Indian foreign policy is a multi-alignment than non-alignment. Because under policy of NAM, under policy of NAM is strategic relations where neighbor is strategic relations where neighbor became the primary force. But under multi-alignment is strategic partnership under multi-alignment is strategic partnership comes in forefront. India had a strategic partnership with USSR in 1971, and now India maintains a strategic partnership. Now India keeps or maintains a strategic partnership with US, Russia, Japan. US, Russia, Japan, South Korea, and Britain, France, and Germany. And India maintains India maintains cordial relation with SCO, Shanghai Cooperation Organization, SCO and Quad, QUAD, Quad together. अब आप देखोगे ऑन दैट अकाउंट तो अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है तो क्या माना जाए. सी वन थिंग इज वेरी इंटरेस्टिंग इफ नैम वॉज अ व्हीकल फॉर स्ट्रेंथनिंग द कोऑपरेशन विद ग्लोबल साउथ दैट इज स्टिल लाइज विथ इंडिया एंड वी कैन नॉट फॉरगेट द फैक्ट दैट सी वी कैन नॉट जस्टिफाई बिकॉज मोस्ट ऑफ द स्कॉलर्स हु जस्टिफाई द रिलेवेंस ऑफ नैम दे सेड दैट नैम वॉज अ व्हीकल फॉर यूनिफाइंग ग्लोबल साउथ. It was a forum for Afro-Asian summit. True, that is the reason under G20, India supported the membership of African Union. And see, India is still raising the voice of Global South. That is our duty. But how we can forget the fact that now we are cooperating over the issue of terrorism. And now we are cooperating over energy, trade, cyber security. So issues are changing. Earlier we were more speaking for moral issues, political issues like there must be end of a colonialism, imperialism, there must be resolution of a Palestinian problem. So India is still stand with the global south despite the fact that we are a major power. Having said that, it doesn't mean that NAM is very much relevant. Lekin aap dekho humanities mein kya hota hai na, kehne ke tareeke hain aapke. If you are saying that NAM was a tool for expanding India's soft power, so it's okay. And when Nehru was a leader, undoubtedly there was importance of NAM, so that was undoubtedly. But gradually it appears that we need some new doctrine, even packaging is also required something new. भाई पुराना ही सामान बेचते रहोगे कुछ नए पैकेजिंग के लाओगे तभी तो बात बनती है. सो लास्ट पॉइंट यू कैन राइट ऑब्वियसली ऑब्वियसली भाई ग्लोबल साउथ की बात आएगी तो ग्लोबल साउथ की बात ऐसे फोरम पे तो आएगी यूएन बिकॉज यूएन वाज अ फोरम वेयर मेंबर ऑफ ग्लोबल साउथ वेयर इन द मेजॉरिटी ऑफ 1960s तो ऑब्वियसली था. तो बिकॉज देखो चाहे यूएन हो चाहे ग्लोबल चाहे नैम हो इनके ऑब्जेक्टिव्स तो एक ही जैसे हैं ना जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर. जो पावरफुल आदमी बात करेगा उसके ऑब्जेक्टिव्स अलग होंगे. तो बस सिंपल सी बात यही है. इसीलिए आप देखोगे बहुत सारी बातें तो सॉरी ओवरलैप करती हैं. जब रीजनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे WTO में जाओगे ब्रिटेन वुड्स इंस्टीट्यूशन में जाओगे तो एक ही जैसी बात आपको दिखेगी.
ये तो दिखता है. लास्ट पॉइंट इवन राइट, इंडिया बिकम्स अ मेजर पावर एंड द रेलिवेंस ऑफ नेम इज नाउ अंडर क्वेश्चन ऑज अंडर डाउट, बट India's solidarity with Global South for trade and against terrorism, trade and against terrorism, full stop, democratization of the international institutions, democratization of international institutions and organizations is a common goal फॉर इंडियन ग्लोबल साउथ. तो ये देखो, ये मेजर चेंज आया. और तभी एक एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है. देखो, इन पास्ट 10 ईयर्स देर इज़ वन वे टू वेरीफाई विच पॉलिसी इज नाउ रेलिवेंट आर इरेलीवेंट. सो अल्टीमेटली मोस्ट ऑफ द पीपल सेज दैट द ईयर ऑफ नेम इज गॉन. अच्छा, एक इसका भी तरीका है. देखो, कभी भी इफ वी वॉन्ट टू एग्जामिन दैट व्हाट इज द प्रायोरिटीज ऑफ इंडियाज फॉरन पॉलिसी, तो इंडियन फॉरन पॉलिसी में खास बात है. If government of India is saying about look east, so government of India never formulate any policy. मैं government of India ने कभी कुछ बताया ही नहीं, तो हम उसका फिर डिटेक्ट कैसे करते हैं? एग्रीमेंट के बेस पे, स्पीचेस के बेस पे, एंड देन बिकॉज ऑफ सम, मतलब कुछ मिल गया, स्पीचेस मिल गया, ऑर्गेनाइजेशन हो गया, समिट हो गई, सेमिनार्स हो गए, उसी बेस पे वी आर लुकिंग फॉर सम टीनेट्स. अब लेमोवा है, कॉम कौसा है, दैट वॉज नेबर. Government of India never classified that what are basic issues where we are going to cooperate, what are the areas where we are not going to cooperate. So that is a challenge for the student of a foreign policy. तो ये हमें हमेशा challenge होता है ना कि बस government ही कुछ specific नहीं बोल रही, तो हम क्या कर लेंगे उसके लिए. But if you look carefully the speeches of PM and our external affairs minister, तभी आप देखते हो ना, मैंने India earlier India was a crusader. Now, विकसित भारत. अर्लियर इंडिया वॉज अ मेंबर ऑफ अ ग्लोबल साउथ. तो बात तो सी राजा मोहन ने और थोड़ा डेरिवेटिव तरीके से कही है, वी हैव मॉडिफाइड दैट. आप याद रखें, हम हर स्कॉलर की बात देखते हैं, मे नॉट बी परफेक्ट. उसने सी राजा मोहन ने तो यहाँ तक कह दिया है कि इंडिया अर्लियर प्रोक्लेम्ड एज अ ट्रेड यूनियन ऑफ थर्ड वर्ल्ड, ट्रेड यूनियन लीडर ऑफ थर्ड वर्ल्ड. तो आप समझ सकते हो कितनी अजीब सी बात थी. तो हमने इस बात को जानबूझ के हटा दिया कि ट्रेड यूनियन का लीडर कह देना थोड़ी बात अजीब सी थी, लेकिन ये तो फैक्ट है ना कि यू कैन नॉट फाइंड आउट अ सिंगल स्पीच ऑफ पीएम एंड ईएम. तो देखो, अभी सारा ऑब्जेक्टिव ही चेंज हो गया. इंडिया इज मेजर पावर, वी वॉन्ट टू मेक ग्लोबल सी, वी आर लुकिंग फॉर अ ग्रेट नेशन, बट विथ आवर इंडियाज एथॉस एंड वैल्यूज दैट इज वेरी मच इंटैक्ट. तो अभी आप देखो, विकसित भारत आइडिया ही चेंज हो गया. पहले गरीबी हटाओ, ऑब्जेक्टिव अलग था. तो दैट इज़ द आइडिया ऑफ एंटायर फॉरेन पॉलिसी इन गवर्नमेंट. तो कभी आप देखो, गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट में है ही नहीं नेम जैसी कोई बात, कभी लिखा ही नहीं हमने. तो ऑन दैट बेसिस यू कैन राइट दैट नो, इट इज़ फेयर टू से दैट नाउ वी आर लिविंग इन ईयर ऑफ मल्टी अलाइनमेंट. अब हर जगह देख लो ना, पहले क्या हुआ था, पैलेस्टीन के साथ नहीं थे, अब पैलेस्टीन के साथ है, इसराइल के साथ नहीं, तो दोनों के साथ हो गए. पहले कई बार ये भी होता था. देखो, अभी वी आर हैविंग द जुंटा गवर्नमेंट विद म्यांमार. पहले हमने कई बार ऐसा किया है, वी आर सपोर्टिंग द डेमोक्रेटिक मूवमेंट ऑफ म्यांमार. दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग. और हमारे यहाँ से लाउड स्पीकर चलता था. अभी वो नहीं रहे, जॉर्ज फर्नांडिस सोशलिस्ट. और देखो, हमारे यहाँ GNU ने थोड़ा सा आइडियोलॉजिकल ने थोड़ा सा मामला थोड़ा बायस. कई बार लोग कहते भी, अगर फॉरेन पॉलिसी में प्रैग्मेटिज्म होना चाहिए. अब बताओ, जुंटा गवर्नमेंट है म्यांमार में, एंड जियोपॉलिटिकली म्यांमार इज लोकेटेड ए सच इम्पॉर्टेंट प्लेस, एंड वी आर सपोर्टिंग द डेमोक्रेटिक मूवमेंट इन म्यांमार. एंड दैट वॉज रीजन जुंटा गवर्नमेंट डिसाइडेड टू मेंटेन देयर क्लोजनेस विद चाइना. That became very problematic for India. Therefore, this was changed by Rajiv Gandhi way back in 1988. अब तो आंग सान सू की को हमने यहाँ रखा था, और अभी हसीना को रख के भी परेशान है. ये चैलेंजेस थे.
कुछ लोगों ने कहा कि भाई ये सब चैलेंज बीच बीच में आए, थोड़ा सा कई कई जगह हम ऐसा लगता था कि ज़्यादा आइडियोलॉजिकल हो रहे थे। और रिमेंबर वन थिंग इन लाइफ, आइडियोलॉजिकल होने की लाइफ में बहुत ज़रूरत नहीं है, प्रैग्मेटिक होने की ज़रूरत है ना मेरे बच्चों। बिजनेसमैन कौन सक्सेसफुल बिजनेसमैन होता है? इफ़ यू वांट टू एक्सेल इन द मैटेरियलिस्टिक लाइफ, बी प्रैग्मेटिक। आइडियलिज्म से किसी के साथ आपकी डीली फाइनल नहीं होगी, फिर तो आप अपनी बात पे एकदम रिजेक्ट हो जाओगे। ऐसा फॉरेन पॉलिसी में नहीं चलता, लाइफ में भी नहीं चलता। इसलिए जो फॉरेन पॉलिसी पढ़ता है उसका घर भी बहुत अच्छा चलता है भाई। रिजॉल्व पीसफुल रिजॉल्व ऑफ डिस्प्यूट। अरे ये बात मैं सच बता रहा हूँ भाई, कोई ऐसा डिस्प्यूट आएगा ठीक है, लेट अस सी, लेट अस बी डिप्लोमेटिक। दैट वी हैव अर्लियर टोल्ड यू माय डियर फ्रेंड, दैट इज द ड्यूअल आइडेंटिटी ऑफ इंडिया, दैट इज रीजन वी आर विद ग्लोबल साउथ। यही तो हमारा ड्यूअल आइडेंटिटी, दैट इज वेरी बिगिनिंग इन द फर्स्ट क्लास। आई हैव टोल्ड यू इंडिया इज फेसिंग दैट काइंड ऑफ डिलेमा इन फॉरेन पॉलिसी, बिकॉज एज अ नेशन ऑन द वन हैंड वी आर हैविंग मेजर पावर, बट सेम वी आर हैविंग प्रॉब्लम विद द प्रॉब्लम लाइक ग्लोबल साउथ। ये प्रॉब्लम है, अदरवाइज तो अभी देखो हम यूएस को कॉम्पीट कर जाते हैं, अभी तो हम यहाँ रहते हैं।